अस्सलामुअलैकुम। ये जी अपना माशाल्लाह न्यू गोट फार्म चेक करें ज़रा। अल्हम्दुलिल्लाह इस टाइम फार्म के ऊपर माशाल्लाह बहुत ज़्यादा रौनक है। ये राखो माल है सारा दूसरी साइड पे, और ये बच्चे हैं और ये बकरा है, और इस तरफ माशाल्लाह ये कुर्बानी वाला माल है जी। ये लाट मक्खी चुनों की है माशाल्लाह। ये वैसे बिक चुके हैं और एक आधे दिन तक इस्लामाबाद जाएंगे। और ये मेरा माशाल्लाह न्यू फार्म है जी अल्हम्दुलिल्लाह। अभी इसका काम थोड़ा बहुत रहता है, तो जैसे कंप्लीट होगा फिर इसका पूरा एक वीडियो आएगी मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर, जाके सब्सक्राइब